हेलो, क्या नाम बाबू तुम्हारा? हाँ, क्या नाम है? बाबू। तौसीफ बाबू। स्कूल जाता है? हाँ। कौन सी क्लास में पढ़ता है? कौन सा क्लास में? दूसरा क्लास में। एक क्वेश्चन पूछे। हाँ। जोर से बोलो, खाना नहीं खाए हो क्या? नहीं खाए। अच्छा, एक पेड़ में हाँ। 5 पक्षी बैठी है, ठीक है? हाँ। एक को हम गोली मार दिए तो पेड़ में कुल कितना पक्षी बचेगी? एक। कैसे? सब भूल जाएगा, एक माला हुआ बच जाएगा।